स्वागत है आपका मेरे चैनल में आर्ट स्टार विद आर्टिस्ट पलाश। आज हम बनाने वाले हैं एक ओरिगेमी चिड़िया विद रिसाइकल। चलते हैं। दोस्तों, आपको ओरिगेमी चिड़िया बनाने के लिए पहले अगर मैं आपको रिसाइकल से सिखा रहा हूँ तो आपको एक पुराना पेपर लेना है। आप पेपर लेंगे, उसके बाद इसको ऐसे सही करेंगे, फिर उसके बाद इसको प्लेन करेंगे। तो जब ये अच्छे से प्लेन हो जाए तो उसके बाद आपको इसको इस तरह से फोल्ड करना है। जब ये ऐसे फोल्ड हो जाए फिर आपको ऐसे फोल्ड हो जाए तो इसके बाद उसको ऐसे करना है। ऐसे करने के बाद आपका ये वेस्ट पेपर इसको काटना है। के बाद ऐसा हो जाएगा। फिर उसके बाद आपको इसको ऐसे फोल्ड करना है सेंटर में से, तो आपके दोनों इक्वल साइड हो जाएंगे। फिर उसके बाद आपको इसको ऐसे उंगली डालनी है और ऐसे करना है तो ये स्क्वायर की शेप में आ जाएगा। उसके बाद ये स्क्वायर की शेप में आ जाएगा। इसको आपको पलटना है। पलटने के बाद वैसे ही करना है। इसमें उंगली डालेंगे आप, ऐसे आ गया। ये आपके दोनों साइड इक्वल हो गई। फिर उसके बाद आपको इसको ऐसे करना है, कुछ 1.1 सेंटीमीटर 1.2 मेरे मामा आ जाए। फिर उसके बाद आपको इसको ऐसे करना है। फिर आप इसको बिल्कुल सेंटर से, ये बिल्कुल सेंटर होना चाहिए आपका, वरना बर्ड सही नहीं बनेगा। ऐसे हो गया आपका, देख लीजिए। वही इस साइड के साथ करना है। फिर वही सेम पीछे से करना है। तो आपके पास ऐसा पेपर रेडी हो जाएगा, दोनों साइड से इक्वल होगा। फिर उसके बाद आपको ये पेपर ऐसे रखना है अपनी डेस्क पे। उसके बाद इधर से ऐसे फिर से फोल्ड करके ऐसे, फिर ये आपका ऐसे हो जाएगा। फिर आपको इसको ऐसे करना है, ये थोड़ा ज्यादा और ये कम। फिर उसके बाद आपको इसको ऐसे ऊपर करना है ऐसे, और उसके बाद इधर साइड से भी वैसे ही करना है। फिर आप इसको ऐसे करने के बाद आपको ये नाव लग रही होगी, लेकिन ये नाव नहीं है एक्चुअली। आप इसका फेस ऐसे कर सकते हैं तो ये आपकी आईज आ जाएंगी। फिर उसके बाद आप इसको ऐसे ऐसे करेंगे तो इसके पंखे लेंगे, तो ये आपकी बन गई ओरिगेमी चिड़िया। तो आप इसकी पूंछ खींचेंगे तो ऐसे ऐसे इसके पंखे लेंगे, तो ये बन गई आपकी एक ओरिगेमी चिड़िया। तो दोस्तों, मैं आपको इसमें एक और चीज बताना चाहूंगा। अगर आप इसकी पूंछ को ऐसे नीचे कर देंगे तो ये ऐसे बन जाएगी। तो ये आपकी बन गई ऐसे, ये देखिए। ये अब आप इसको नीचे करेंगे तो ये आपका बन जाएगा सर्फिंग बोर्ड पे बैठी हुई चिड़िया। देखिए अच्छे से। फिर उसके बाद इसमें एक और चीज है, ये आप इसको अगर ऐसे करेंगे तो ये नाव पे बैठी चिड़िया बन जाएगी। उसके बाद आप इसको स्पीड बोट भी बना सकते हैं। ये देखिए, तो ये देखिए, ये आपकी बन गई ऐसे स्पीड बोट।
या अगर आप पानी में रखेंगे ना इसको, तो यहाँ पे स्विमिंग पूल वगैरह में आपके, तो आप रखेंगे तो अगर आप थोड़ा भी इसको पानी को आगे फ्लोट करेंगे तो ये आपकी बहुत देर तक तैरेगी, बहुत देर तक, करीब 1 आवर, और ये गीली भी नहीं होगी, इतनी मजबूत होती है। ठीक है, तो अब तक के लिए बाय बाय। तो दोस्तों मेरी आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, जिससे कि मैं आपके लिए और वीडियो बना सकूं।